दोस्तों, क्या कभी आपने सोचा है पुलिस की गाड़ी में रेड और ब्लू कलर का सायरन क्यों होता है? एम्बुलेंस में केवल रेड कलर का सायरन होता है, तो फिर पुलिस की गाड़ी में रेड और ब्लू कलर का सायरन क्यों होता है? तो आज इस सवाल का जवाब आपको यहाँ मिलेगा। रेड कलर जो है वो लोगों को अलर्ट करता है, और अगर आप बहुत सारी चीज़ों को देखते हैं तो उसमें से रेड कलर की चीज़ आपको साफ नज़र आती है। तो रेड कलर की लाइट आपको अलर्ट करने के लिए होती है कि पुलिस आ गई है। और अब बात आती है ब्लू कलर की लाइट की, तो ब्लू कलर की लाइट इसलिए होती है जब पुलिस की गाड़ी कहीं रात में जाती है, तो रोड पर सभी गाड़ियों की लाइट रेडी होती है। तो फिर हमें पता कैसे चलेगा कि यही पुलिस की गाड़ी है? तो ब्लू कलर की लाइट पुलिस की गाड़ी को रात के अंधेरे में यूनिक दिखाने के लिए होती है। सो गाइस, ऐसी वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, और मिलते हैं अगली वीडियो में।